गरीब आपके पास कहां आ सकता है यार, नहीं आ सकता। सिंहपुरा से कहां आएगा एडी के पास गरीब, पता नहीं जनाब उसको किराया, पता नहीं जनाब बस गए डीसी सर्विस, पता नहीं एडी सर्विस, वो कहां आएगा? आपको ढूंढना है, तो आपको ढूंढना है गरीब, आपको ढूंढना है। इसीलिए अल्लाह ने आपको इस पर रखना है और सरकार ने ये नौकरी हमें दे दी लोगों की खिदमत कर। गरीब की दिमाग वो अपना सेल्स टैक्स बाकी टैक्स देता है उसी से हमारी तनख्वाह लगती है। एवरेज आपको सरकार की तरफ से ऊपर से आएगा कि जनाब आपका रिकवर्ड हुआ है, फिर आपको कोई बड़ी डिग्री के अवार्ड देगी, पता उसी तरह खुश था पर नहीं सुचिन के अवार्ड से क्या अगर कोई पाए तो उसका नाम रोजा अगर राष्ट्र में दो फिर इसको आपकी वजह से राष्ट्र पूछा वो खुश हो गया आपके लिए अवार्ड खुश अवार्ड ठीक है। अगर गरीब लोग आपको रिकॉग्नाइज करते हैं तो आप गरीबों के मसीह हैं और वो आपके लिए बहुत कुछ है, वही अगर आपको अवार्ड देते हैं वही आपकी अचीवमेंट है। आपको तो 30 साल का मिला, आप क्या जवाब दो?
بون اللہ تعالیٰ سز پر چلو میں حض میلہ چور نہیں بنے بھائی خوشی ہوتی گئی. آپ کیا کرو گے جو اس سٹور پہ اس سسٹم میں 30 سال سے ہے 20 سال سے ہے اور آپ یہاں کے دیکھ رہے ہیں کہ کہاں گریچ who has not been included in the system اور آپ کو کلیئر کٹ ڈائریکشن دی گئی ہے بار بار ڈائریکشن دی گئی ہے تو اسی پتہ ایسا اس طرح نیچ ریٹمس نان ڈیزرو لسٹ لیا ہے نا آپ سے لیکن آپ کو یہ بھی ان قریب دینا ہوگا کہ ہم نے یہ آپ کو بولا تھا کہ تو جی اس میں کام آج غریب اس آؤٹ ٹو دی ورلڈ سسٹم یہاں دنیائی لوگ ہیں دنیائی لوگ ہمارے جو ہمارے جو ہائر اپس ہیں وہ ہم سے لے رہے ہیں ڈیوگان آفس سے ایڈمنسٹریٹو آفس سے کہ جناب ہمیں بولو کہ آل مسٹ بی انکلوڈیڈ ہو آر ڈیزرونگ فار نفسا ہو آر ڈیزرونگ ایئر اور پیچ یہاں اتنا ڈر لگتا ہے کہ وہ کچھ کہیں گے یار کچھ کچھ تب کیا دوں گا جواب وہاں کیا دیں گے وہاں غریب سامنے آئے گا کہ جناب اس طرح تھا میرا دوست ہی اچھا نا یہ حساب بچتا ہے کہ سارے کیا حساب تک کہتے ہیں نماز میں اتنے حساب ایسے جی حساب کہتا ہے اس نے نیچے حساب کی تو وہ اتنا میں ان پہ صرف منصب اس کرا میں ان پہ منصب اس کرا کہ یہ منصب کی اس چیئر ہے نا آپ خود ایشو پڑھ مطلب میں باشا سورن مرے اللہ کی قسم خدا میں باشا سورن مرے مسکنے وہ اکثر منا ہوں پہلے یار دوستوں کی چھ فرینڈ تو بوئز مگر اس میں بھی غلطی کہاں ہے غریب آپ کے پاس کہاں آ سکتا ہے سنگاپور سے کہاں آئے گا ایڈی کے پاس غریب پتہ نہیں جناب اس کو کرایہ پتہ نہیں جناب بس دس کو ڈی سی سروس پتہ دس ایڈی سروس وہ کہاں آئے گا آپ کو ڈھونڈنا ہے تو اس وقت آپ کو ڈھونڈنے ہیں غریب آپ کو ڈھونڈنا ہے اسی لیے اللہ نے آپ کو اس پہ رکھنا ہے پھر تو زبان صاحب کی سلیکشن اکاؤنٹ سسٹم میں بھی وہاں چلا جاتا ہے اللہ تعالیٰ دونوں سنا دی ہو تو یہ پروری ہو ایسا تو نہیں ہے ایسا بھائی ہے مجھے کسا کنی پھر حیرانی ہوتی ہے حیرانی ہوتی ہے کبھی کبھی کہ مش منا تھا میش اپلیکیشن سے یہاں یا غریب کہاں اپلیکیشن لے کے اس کو کہاں لینا ہے یا اس کس کو بولے گا تیرے سے بڑا گوڈ ایون وہ گوڈ کا والا بیچارہ وہ کہاں سے آئے گا وہ ددرن والا وہ کہاں سے آئے گا وہ ہمارا مربوط والا کہاں سے آئے گا وہ آپ کے پاس آئے گا ہمارا مربوط والا تو اسی یہاں وہ بدرالی کا وہ یہ میں دور دراز پڑھا کے ہیں وہ آئے گا آپ کے پاس کیسے آئیں گے بچارے وہ تو نارمل مارکیٹ نہیں آتے ان کے پاس اتنا کرایہ نہیں آپ کے پاس آنے کے لیے پھر وہ آئیں گے پھر ان کو 500 خرچ کرنا ہے پانچ کو دباؤ دے تو اس کو پانچ روپئے اور پانچ موت کا حکمت یہ ہے کہ آپ ان کے پاس جاؤ ایمانداری کی کہ آپ ان کو ڈھونڈو سارے بتائیں گے آپ کے پاس تو ایسی شدت میں رس چکا ہے وہ آپ کو فون بھی کرائیں گے جناب فلاں صاحب نے آپ کو فون کیا ہے بولیں گے نا آپ کو کہ فلاں صاحب نے آپ کو فون کیا فستان صاحب نے آپ کو فون کیا کہہ کرو یہ فون کہہ کرو یہ فون لیکن غریب کا فون آپ کو نہیں آئے گا وہ فون نہیں کرا سکتا اس کو بلیک میل کیا جائے گا کہ آپ کو راشن کارڈ چاہیے پھر یہ کرنا ہے وہ کرنا ہے ایسے کرنا ہے میرا زندہ باد کرنا نہیں سرکار نے ہمیں یہ کام دیا ہے ہم سرکار کے نوکر
और सरकार ये नौकरी हमें दे रही है कि लोगों की खिदमत करो। आज गरीब इसना ये सही स्थान का आज ना आज आज तनखा आज ना सु गरीब की दिमाग पूछ चले ना वो अपना सेल्स टैक्स बाकी टैक्स देता है उसी से हमारी तनखा लगती है। लिहाजा ये बात है ये मशवरा है मेरा ये मशवरा है गरीब को ढूंढो गरीब के घरों में जाओ और देखो कौन गरीब है और देखो कौन अमीर है अमीर को निकाल दो इससे गरीब को रख दो यही तो काम होना चाहिए। आत्म किसी से कॉन्फ्रंटेशन किसी के साथ कोई नाराज हो जाए होने दो टेंशन यश का ये तुम दूर दराज गांव गरीब गांव ये तुम बेवस तुम क्या पे संदेश कर तुम दिल में मानी तुम बेवस कर तुम ऐसा बेवस कर तुम ऐसे निजाम बस कि निजाम जी उदास के नहीं मेरा पीएस मुझे लूट के आएगा ये टैक्सी फूड ऑफिसर है इसकी ये रिस्पांसिबिलिटी है अगर नहीं रिस्पॉन्ड कम से कम अल्लाह का खौफ रख के जो स्टोर कीपर है वो जाएगा वो उसको बताएगा जनाब फलन फलन गरीब फलन फलन चीज फिर पीएस उसको रास्ते में करेगा। लेकिन ये मैं इसलिए आपको बता रहा हूं आज मैं जा रहा हूं आज मैं ये कुर्सी छोड़ रहा हूं कल को आप कुछ होगी है ना। आज आप सारे खुशकिस्मत हैं अल्लाह करे आप सब लोगों की सेहत ठीक हो कि उस जगह खुशकिस्मत आज सेहत ठीक ऐसे कि बदल सकते हैं कि सेहत खराब हो जाती है इंसान शुक्र अल्लाह का थोड़ा रोज मजबूत रहने की सलाह शुक्र खुदा इस को कौन बड़ी इंपॉर्टेंट आप में से कितने लोग अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं खुदा के दिल में मनसब मतलब पास का मनसब ख्याल रखा वो जमाना गया ये अंडा कानून होता था कोई पूछने वाला कोई पकड़ने वाला नहीं अब वो नहीं ऐसा नहीं अब हर चीज का हिसाब है हर चीज का हिसाब। मेरी रिक्वेस्ट आखिर में यही रहेगी कि अगर मैंने किसी के साथ कभी ज्यादती की होगी जोर से बोला होगा इसीलिए वहां पर अपनों को डांटा जाता है ना अपनों को डांटा जाता है जोर करने से मतलब जिसके साथ कुछ नहीं उसके साथ बात क्यों नहीं करें है ना उसके साथ बात क्यों नहीं करेंगे कि जिसके साथ कुछ नहीं है लेकिन जो अपने हैं उनको डांटा जाता है। हम डांटते थे आपको कभी कभी हम आपसे छोटे थे लेकिन तो भी डांटते थे वो इसलिए डांटते थे कि रेस्पॉन्सिबिलिटी थी वो इसलिए डांटते थे कि कांटेदार की कुर्सी है ये मखमल वाली कुर्सी नहीं है तो मखमल वाली कुर्सी पे कोई मखमल वाली कुर्सी पे नहीं होता अल्लाह कोई नहीं होता पूछ लो इनसे पूछ लो क्यों माशाल्लाह तुम क्या सोचा सोचे यार किस किस का काम करना है मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटीज पूरी हुई क्या मैं कह रहा सारे कहानी में खुदा ने अल्लाह ने भगवान ने जिसने भी आपको इस कुर्सी पे रखा क्या मैंने वो सारे काम किए लिहाजा जनासा इन कुर्सी लूक से ना बस दूर के लोग सुनाने दूर के लोगों को लगता हो इस चेयर पे गया आप उसको वेलकम करो उसको फेयरवेल करो नहीं यार ऐसा नहीं मुनीर नियाजी का में कुछ कॉम्प्लेक्स हैं कुछ शेर अर्ज करना चाहता हूं कुछ बातें अनकही रहने दो कुछ बातें अनकही रहने दो कुछ बातें अनसुनी रहने दो सब बातें दिल की कह दी अगर सब बातें दिल की कह दी अगर फिर बाकी क्या रह जाएगा सब बातें उसकी सुन ली अगर फिर बाकी क्या रह जाएगा अगर सही दवा आप ऐसे ही बहुत ज्यादा से अपनी चेयर से हर एक को मौका मिलेगा आपकी जल्दी।
देखिए ये पार्ट एंड पार्सल है ट्रांसफर, और आज ही है कि बारामूला छोड़ रहे हैं। पिछले 4 साल हम यहाँ रहे और 4 साल पूरी कोशिश की कि सब सिस्टम ठीक हो जाए। और बारामूला के आम की यही है कि जहाँ जहाँ हमने कोशिश की अपनी तरफ से कि एक सिस्टम ठीक हो जाए, अगर किसी की गलती हुई हो, किसी को अपना हक ना पहुँचा हो, माफ़ी मांगते हैं। और क्या मांग सकते, कोशिश की हमने कि सबके साथ अच्छा किया जाए। पहले से भी शौक नहीं था सिविल एडमिनिस्ट्रेशन में आने का, लेकिन बाद में जब सिविल एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में पता चला कि यहाँ पे आपको मौका मिलता है लोगों की खिदमत करने में, आपके पास डाइवर्स फील्ड होते हैं, अगर आप अगर चाहें तो अपनी इस कुर्सी को इस्तेमाल करके किसी गरीब की मदद कर सकते हैं, किसी का भला कर सकते हैं, तो वो सिविल एडमिनिस्ट्रेशन में ही हो सकता है। बाकी काम में भी बहुत कुछ लोग करते हैं, लेकिन सिविल एडमिनिस्ट्रेशन में आपका जो डाइवर्स दायरा है, उस दायरे की उसका फ़ायदा उठाते हुए आप गरीबों की मदद कर सकते हैं, अब लोगों का भला कर सकते हैं। तो यही है कि मैं इससे पहले पुलिस में था, DSP था, उसके बाद सिविल एडमिनिस्ट्रेशन में आ गया, और पिछले 4 साल से बारामूला में हूँ, और अब ट्रांसफ़र श्रीनगर हो रही है। तो ट्रांसफ़र तो होती रहती है, और ये पार्ट एंड पार्सल है। इस महकमे में ज़्यादा टाइम निकाला तो ज़्यादा लगाव है, एक बड़ी फैमिली थी, उस फैमिली के साथ लगाव रहा है, इस डिपार्टमेंट के साथ लगाव रहा है। कोशिश की है डिपार्टमेंट को ठीक करने की, कोशिश की है कि लोगों को मदद करने की, जहाँ जहाँ हो सका कोशिश की कि सिस्टम ठीक हो जाए। खामियाँ भी रही होंगी, और उन खामियों को इंशाल्लाह आने वाले जो हमारे दोस्त हैं इफ्तिकार साहब ठीक करेंगे, जहाँ जहाँ ठीक नहीं हुआ होगा तो वो भी कोशिश करेंगे कि सिस्टम ठीक हो जाए, लोगों को अपना हक पहुँचे। फेयरवेल में रखा था इसलिए कि ये आप भी बताएंगे कि प्यार मोहब्बत लगाव वही है, वही दर्शाता है कि इसीलिए लोग आए थे। जो मेरे भाई, बड़े भाई, छोटे भाई, सारे जो लोग हैं एम्प्लाइज, मैं इनका बॉस नहीं था, भाई था, तो वही मोहब्बत थी इनकी वो यहाँ आगे। और आज मुझे बाज़ाब्ता अलविदा यहाँ से कहा, कभी मौका फिर मिला फिर आएंगे बारामूला में, और फिर कोशिश करेंगे कि लोगों को सर्व करने की कोशिश करेंगे। कोई भी चीज़ आपको आसानी से नहीं मिलती है, देने वाला तो अल्लाह है, लेकिन मेहनत आप करते हैं तो मरहले बहुत हैं, मतलब उसके लिए टाइम होना चाहिए। मैं कितने मरहले आपको बताऊँ कि क्या, मतलब कैसे इस मरहले पर पहुँचे हैं। तो जो भी नए लोग इसमें आना चाहते हैं एडमिनिस्ट्रेशन में, बस यही रखें दिमाग में, यही रखें कि आपकी जो मैं कहता हूं कि लोग, गरीब लोग आपको सर्टिफिकेट देने चाहिए, गरीब लोग आपको अवार्ड देने चाहिए, और गरीब लोग आपको रिकॉग्नाइज करने चाहिए। अगर गरीब लोग आपको रिकॉग्नाइज करते हैं तो आप गरीबों के मसीह हैं, और वो आपके लिए बहुत कुछ है। वही अगर आपको अवार्ड देते हैं, वही आपकी अचीवमेंट है, और वही आपको याद रहेगा, तो यही, और उससे आपको सेटिस्फेक्शन मिलेगी। वही इस एडमिनिस्ट्रेशन में, सिविल एडमिनिस्ट्रेशन में या पुलिस एडमिनिस्ट्रेशन में यही है कि आप गरीबों का भला करें, आप सबका भला करें, और स्पेशली गरीबों का भला करें, ताकि सिस्टम में यूनिफॉर्मिटी आए।